बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आका मेज़बान मोहम्मद हसन। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। इस वीडियो में मैं सुजुकी स्विफ्ट में जो जेन्युइन साइज़ लेकर आया है उसमें काफ़ी शिकायतें आती हैं कि गाड़ी डर डराहट करती है और आवाज़ आती है इस टायर में। इसकी क्या वजूहत हैं और आपको कौन सा साइज़ लगाना चाहिए अपनी गाड़ी में। पहले भी इस हवाले से वीडियो बनाई थी सुजुकी स्विफ्ट के हवाले से, और मैंने इसमें बताया था, पहले जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने ये बताया था क्या क्या साइज़ लगते हैं। इसमें पेट्रोल एवरेज कुछ भी जिक्र नहीं किया था। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह पूरा मैंने डिटेलिंग वीडियो बनाई है। अब इसके बाद इंशाल्लाह आपको किसी की वीडियो की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सुजुकी स्विफ्ट न्यू मॉडल 2022 में आई है, तो उसमें 16 इंच का टायर लगकर आया है ब्रिजस्टोन का 185 55 R16 ये साइज़ लगकर आता है। और वो ये साइज़ है, ये ब्रिजस्टोन का ओरिजिनल कंपनी वाला टायर है 185 55 R16। ये स्टॉक साइज़ है जो गाड़ी में लगकर आता है। इसमें काफ़ी लोगों की ये शिकायत है कि ये टायर में धड़ धड़ाहट बहुत है, आवाज़ आती है। असल में जो धड़ धड़ाहट जो आती है और आवाज़ जो आती है वो इस वजह से आती है, इस टायर की जो प्रोफाइल है वो बहुत कम दी गई है, क्योंकि लो प्रोफाइल टायर है। अगर आप टायर चेंज करने का मूड में हैं, आप इन शिकायतों से परेशानी का हल चाहते हैं, तो इसका हल यही है, एक नंबर बड़ा टायर डाला जाए। अब वो नंबर कौन सा है वो भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा, और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि पेट्रोल एवरेज में ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े। देखिए, इसके बाद जो साइज़ आता है वो आता है 195 55 R16 एक नंबर बड़ा। इसमें धड़धड़ाहट बिल्कुल ख़त्म तो नहीं होती, लेकिन कम हो जाती है और आवाज़ भी कम हो जाती है बिल्कुल, क्योंकि ये भी बहुत लो प्रोफाइल टायर होता है। 185 के बाद ये टायर आता है और ये भी लो प्रोफाइल होता है, लेकिन इसकी प्रोफाइल इस 185 से ज़्यादा होती है 195 की। लेकिन जो हम सजेस्ट करते हैं वो हम ज़्यादातर सजेस्ट करते हैं 205 55 R16। इसमें प्रोफाइल ज़्यादा होती है और इसमें आपको कंफर्टेबल राइड मिलती है, बिल्कुल खामोश आवाज़ के साथ आप ड्राइव कर सकते हैं। जो डर डराहट आती है इसमें बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और इस पर मैंने कस्टमर के रिव्यू भी लिए हैं, इंशाल्लाह उनकी आवाज़ के साथ आपको मैं बता दूंगा। उनकी वॉइस उन्होंने मुझे खुद भेजी थी। क्योंकि देखें, जो आपको मैं बता रहा हूँ ना, 185 और 195 और 205 में प्रोफाइल का फ़र्क होता है। जितनी ज़्यादा प्रोफाइल होगी उतनी खामोश ड्राइविंग आपको मिलेगी। 185 अगर मिसाल की तौर पर इसकी प्रोफाइल 3 इंच है, तो 195 3.3 या 3.4 बनती है। और अगर 205 को देखेंगे तो 205 की 3.7 या 3.8, मतलब 4 इंच के बराबर आती है। तो इस वजह से इसकी राइड कंफर्टेबल हो जाती है, क्योंकि इसकी राइड कंफर्टेबल हो जाती है सिर्फ इसी वजह से, क्योंकि इसकी जो प्रोफाइल है माशाल्लाह वो बहुत ज़्यादा होती है। और पेट्रोल एवरेज में क्या इफेक्ट आता है, देखें 185 में अगर मिसाल के तौर पर आपका 18 का एवरेज मिलता है और 195 आप साइज़ लगाते हैं, तो इसमें 18 से 17.5 तक आपका एवरेज मिल सकता है, या 18 से 17 पूरा हो सकता है। इससे ज़्यादा माइलेज आपकी ख़राब नहीं होती, आपका एवरेज नहीं बिगड़ता इससे ज़्यादा। और अगर आप 205 55 R16 लगाते हैं, इसमें आपकी मुकम्मल शिकायत भी दूर हो जाती है, कंफर्टेबल राइड भी मिलती है, बिल्कुल साइलेंट ड्राइव, वेट हैंडलिंग और ग्रिप, बड़ा साइज़, टायर का स्पेस भी कम हो जाता है। ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। अब हम बात करते हैं पेट्रोल एवरेज की, तो इसमें कस्टमर के मुताबिक ये एवरेज दिया गया है। जैसे मिसाल के तौर आपको 18 है तो आपको पूरा 17 एवरेज मिलता है, और अगर आपको 17 एवरेज आता है तो आपको 16 एवरेज मिलता है। इससे ज़्यादा कोई कमी नहीं होती, क्योंकि देखें जिस टायर की प्रोफाइल ज़्यादा होती है ना, वो एवरेज ख़राब नहीं करती। लो प्रोफाइल टायर हमेशा एवरेज ख़राब करता है, तो इस वजह से इसके एवरेज में इतना फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, कंपनी जो साइज़ देती है 185 55 R16 साइज़ देती है, लेकिन जो ऑप्शनल साइज़ होता है वो जो बनता है वो बनता है 195 55 R16 कंपनी के मुताबिक। लेकिन चूँकि हमने जो देखा है गया है, तो ये देखा गया है कि 205 में ज़्यादा कस्टमर सेटिस्फाइड होते हैं। तो आपको सबसे पहले तो यही सजेस्ट करूँगा 205। लेकिन अगर आप लगाना चाहते हैं नहीं यार 195, तो आप 195 भी आप लगा सकते हैं।
लेकिन जो शिकायतें हैं वो कम हो जाती है 195 में, बिल्कुल ख़त्म नहीं होती। और 1205 में अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, कस्टमर बिल्कुल सेटिस्फाइड हैं। हाँ ऐसा पहले असल में मैंने किया था 160 किलोमीटर चला के गाड़ी के टायर चेंज किए ना, तो उस वक्त भी तकरीबन इतनी ही थी, 19-20 का फ़र्क पड़ता है। मतलब समझ लो कि आप अगर पहले 19 थी तो अब 18 देगी, या पहले 18 थी तो 17 देती है, समझो किलोमीटर का फ़र्क पड़ता है। लेकिन गाड़ी स्मूथ बहुत हो जाती है, गाड़ी की हैंडलिंग बहुत अच्छी हो जाती है, गाड़ी की रोड नॉइज़ जो है वो ख़त्म हो जाती है। बाकी समझ लो कि अगर क्या कहते हैं एवरेज की बात है तो वो समझ लो कि तकरीबन 1 किलोमीटर का फ़र्क पड़ जाता है। अभी मेरी गाड़ी जो शो कर रही है 17.3 शो कर रही है, ठीक है। वो जो है उसमें हाईवे भी है और शहर भी है, मिक्स मतलब है रनिंग। टोटल मेरी गाड़ी जो है वो तकरीबन चल गई है 1900 किलोमीटर, 1950 किलोमीटर। अब 1950 किलोमीटर के अंदर आप समझ लो कि 300 जो है वो शहर में चली होगी, बाकी हाईवे पे। तो यही मतलब इतना ही होता है, उसका भी ज़्यादा से ज़्यादा एक बढ़ जाएगा, 1 किलोमीटर का फ़र्क आता है। तकरीबन 18-19 पहले देती थी, अब 17-18 देती है, ठीक है ना। बाकी अगर आपको कोई भी जानकारी, मालूमात, इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नई वीडियो हम डेली अपलोड करते हैं। और कोई अर्जेंट इमरजेंसी बता लेना हो तो हमें कॉल कर सकते हैं। व्हाट्सएप पे भी हम रिप्लाई करते हैं। व्हाट्सएप पे मैसेज ज़्यादा होने की वजह से थोड़ा सा हम लेट हो जाते हैं। इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलूँगा। मेरा नाम है मोहम्मद एहसन। अल्लाह हाफ़िज़।